ભારતીય આર્ટિલરી રેજિમેન્ટના સ્થાપના કાળના બસો વર્ષ પૂર્ણ થવાના ઐતિહાસિક પ્રસંગને યાદગાર બનાવવા માટે પશ્ચિમી સરહદે ચોત્રીસો કિલોમીટરની શૌર્ય સફર શરૂઆત કરવામાં આવી છે આ પ્રસંગે ભારત રણભૂમિ દર્શન અભિયાનનો આરંભ કરવામાં આવ્યો છે પવિત્ર યાત્રાધામ દ્વારકાથી કાર્યરેલીને તેલંગાણાના રાજ્યપાલ જીષ્ણુ દેવ વર્માએ લીલી ઝંડી બતાવી રવાના કરી હતી ભારતીય નૌકાદળ અને સીમા સુરક્ષા દળના સંયુક્ત સહયોગથી આયોજિત આ અભિયાન देश वीर गंदर्स न साहस और बलिदान ने समर्पित करवा आयु राष्ट्रीय गौरव के बड़े सबसे बड़े अंश है हमारे वीर जवानों को जो बलिदान है ये हमारे सबसे बड़े गौरव की बात है राष्ट्र गौरव और हम मुझे बहुत अच्छा लग रहा है कि मैं आप आया तेलंगाना से इधर हैदराबाद से इस कार्यक्रम के लिए कि ये कार्यक्रम प्रथम बार हो रहा है मैं आशा करता हूँ ये सारा देश में फैलेगा ये कार्यक्रम और मैं जो जा रहे हैं जो एक्सप्रेशन में जा रहे हैं सबको शुभकामनाएं ભૂતપૂર્વ સૈનિકો સાથે સંવાદ કરી રાષ્ટ્રની કૃતજ્ઞતા વ્યક્ત કરવામાં આવશે આ અભિયાન નવી દિલ્હી સ્થિત રાષ્ટ્રીય યુદ્ધ સ્મારક ખાતે સંપન્ન કરવામાં આવશે भगवान कृष्ण की नगरी है और उनसे बड़ा स्ट्रेटजिस्ट और लड़ाई को कंट्रोल करने वाला तो आज तक कोई पैदा ही नहीं हुआ वेस्टर्न मोस्ट पार्ट है हमारा और सबसे देव भूमि है तो so, हमने चुना कि द्वारका से हम शुरू करेंगे यहाँ से आज शुरू करने के बाद हम पूरे रन ऑफ कच्छ को कवर करेंगे धरंदरा भुज डोलावेरा डोरडो होते हुए हम सम के रेगिस्तान में थार के रेगिस्तान में घुसेंगे थार को कवर करते हुए हम लोग बीकानेर तक जाएंगे श्री गंगानगर तक होते हुए और अंबाला होते हुए दिल्ली में इसका समापन करेंगे शायद 20 से 25 के बीच में दिल्ली में जो हमारा नेशनल वॉर मेमोरियल है वहाँ पर इसका अंत किया जाएगा सीनियर ऑफिसर्स और बाकी महान विभूतियाँ आएंगी और इसको फ्लैग इन करेंगी कुछ इसके बारे में अगर पूछना चाहते हैं तो आप पूछ सकते हैं सर आपका नाम मेरा नाम मेजर जनरल अरविंद यादव है मैं आर्मी हेडक्वार्टर में रेजिमेंट ऑफ आर्टलरी का एडीजी हूं।